पावन गंगा तट पर संध्या आरती की वेला में ध्यान मग्न खड़ा हूँ। मेरा नाम कर्ण है, अधिरथ का पुत्र, राधा की कोख से जन्मा वही मैं। कहो बताओ, तुम कौन हो हे माता? वत्स, तेरे जीवन के प्रथम प्रभात में मैंने ही तुझे परिचित कराया था इस जग से। आज मैं आई हूँ त्याग कर सारी लज्जा तुझे अपना वास्तविक परिचय देने। देवी, तेरी नत दृष्टि की शीतल धार से मेरा हृदय पिघल रहा है जैसे सूर्य किरणों से हिम। तेरी आवाज मानो किसी पूर्व जन्म से कानों में उतर जगा रही हो अनोखी पीड़ा। कहो माँ, मेरे जन्म के बंधन का क्या रहस्य है हे अज्ञात नारी? धैर्य धारण करो वत्स, बस एक क्षण। सूर्य अस्त हो जाने दो, संध्या का तम घनीभूत होने दो, तब कहूँगी तुझसे। हाँ, मैं ही हूँ, कुंती। तुम कुंती, अर्जुन की जननी? हाँ वत्स, अर्जुन की जननी। पर इस कारण मुझसे द्वेष मत करो। अब भी याद है मुझे वो दिन, हस्तिनापुर के रंगमंच पर शस्त्र परीक्षा का, जब तुम धीरे धीरे आए थे जैसे नवोदित अरुण पूर्वाकाश के तट पर। तब स्त्रियों की भीड़ में एक मौन नारी, वही मैं थी। मेरी आंखों से तुम्हारे अंग पर बरसी थी आशीष की दृष्टि। मेरा हृदय फटा था सहस्त्र नागिनों सी अतृप्त ममता से। फिर गुरु कृपाचार्य ने पूछा पिता का नाम, तब तुम्हें तिरस्कार मिला। कहा गया जो राजकुल में जन्म न पाए जो वो अर्जुन का प्रतिद्वंदी नहीं हो सकता। तब मेरे वक्ष को दग्ध कर देने वाली लज्जा वही मैं थी, अर्जुन की जननी। पुत्र दुर्योधन ने उसी क्षण तुम्हें अंग देश का राजा बनाया। धन्य वो क्षण। मेरी आंखों से छलके आंसू तुम्हारे शीश पर तुम्हारे अभिषेक में मिले, और उसी पल मैं मौन खड़ी रही। हाँ वत्स, वही नारी मैं थी, अर्जुन की जननी। आर्ये, तुम्हें प्रणाम। राजमाता, तुम यहाँ अकेली क्यों? ये रणभूमि है और मैं कौरव सेनापति। पुत्र, मांग है मेरी, मुझे खाली मत लौटाना। मांग मुझसे? धर्म और पुरुषार्थ के अतिरिक्त जो भी कहो पाद पद्म पर अर्पित कर दूंगा। मैं तुझे लेने आई हूँ। कहाँ ले जाओगी माँ मुझे? अपने प्यासे हृदय में, अपने आंचल की गोद में? 5 पुत्रों की मैं जननी, भाग्यवती हूँ मैं। तू ही तो मेरा ज्येष्ठ पुत्र है। आजा मेरे संग तेरे चारों भाइयों के पास। माँ, मैं सूत पुत्र हूँ, राधा ही मेरी माता है। उस गौरव को मैं कैसे त्याग दूं? मैं कौरवों का सेनापति हूँ, दुर्योधन का अटल मित्र। क्या अधिकार है मुझे पांडवों के राज्य और भाग्य में घुसने का? वत्स, तू सूर्य कुल का दीप है। जिस दिन तू मेरी गोद में आया उस दिन से ही अधिकार तेरा है। आ चल, लौट चल अपने सगे भाइयों के बीच। देवी, ये तो स्वप्न सा प्रतीत होता है। तेरी वाणी ने मेरे मन को मातृगर्भ के अंधकार में पहुंचा दिया है। राजमाता, सत्य हो या स्वप्न, बस एक क्षण अपना दक्षिण हस्त मेरे मस्तक पर रख दो। लोग कहते हैं मैं परित्यक्त पुत्र हूँ। कितनी बार स्वप्नों में मैंने माँ को देखा है, पर घूंघट खोले बिना ही वह क्षण में विलीन हो जाती। क्या वही स्वप्न आज मूर्त हुआ है? क्या आज तुम आई हो मेरे पास युद्ध भूमि की संध्या बेला में? तो चलो वत्स, चलो मेरे संग, लौटो। हाँ माँ, चलूंगा तेरे संग। अब ना संशय ना शंका, तुम मेरी माँ हो। तुम्हारे आह्वान से मेरा अंतर ज्योति जाग उठा है। अब युद्ध शंख रण हिंसा सब माया लगते हैं। चलो माँ, जहां ले चलो। वत्स, उस पार जहां दीप जल रहे हैं, जहां पांडव तट पर प्रतीक्षा कर रहे हैं। वहां माँ, जहां पुत्र माँ को पाता है सदा, जहां तेरी दृष्टि तारों सी अमर रहेगी। माँ, एक बार फिर कहो, मैं तेरा पुत्र हूं। हाँ वत्स, तू ही मेरा पुत्र है। तो फिर क्यों त्यागा मुझे? क्यों फेंका मुझे इस अंधकारमय संसार में जहां ना माँ थी, ना कुल, ना मान? क्यों मुझे वंचित किया भाइयों से?
इसीलिए बचपन से अर्जुन के प्रति वैराग्नि मेरे भीतर सुलगती रही। मां, उत्तर दो, पर तुम्हारी चुप्पी मेरा हृदय भेद रही है। ठीक है, मत कहो कुछ, पर बताओ आज क्यों आई हो मुझे फिर बुलाने? वत्स, तेरे कठोर वचन मेरे हृदय को शतखंड कर दे। हाँ, मैंने अपराध किया, तुझे त्याग कर, तेरे साथ अन्याय कर, पर आज भी मेरा मन पुत्र विहीन है। मैं तुझे हर जगह खोजती रही हूँ, आज भाग्य से तुझे पा सकी हूँ। वत्स, उस समय जब तू नन्हा था मैंने अपराध किया, क्षमा कर अपनी अपराधिनी माँ को। माँ, ले लो मेरी अश्रुधारा, ले लो मेरे चरणों की धूल, पर माँ, मैं दुर्योधन का ऋणी हूँ, राधा मेरी माता है, मैं पांडवों का संग ना ले पाऊंगा, पर एक वचन देता हूँ, युद्ध भूमि में मैं अर्जुन पर पहला वार कभी ना करूंगा। वत्स, तू अमर हुआ, तेरी वाणी अमरत्व पाएगी, तेरा नाम युग युग तक गाया जाएगा, धर्म और त्याग से तेरा गौरव फैलेगा, तेरा गौरव फैलेगा।